गाड़ी की वीडियो बनाओ। आप बाहर देखे हम गाड़ी जा रहे हैं और मेरी ये गाड़ी देख के गाड़ी है। वो काम है, ये गाड़ी है, वो गाड़ी है, ये मेरी गाड़ी खड़ी हुई है, वो गाड़ी खड़ी हुई है, ये मेरी वो गाड़ी ऊपर आ रही है, वो के बाइक ऊपर आ रही है। Hellcat.